बस मम्मी, बहुत हो गया है। अब मैं ना और बर्दाश्त नहीं कर सकती। बहुत रोका टोकी हो गई है आपकी, हर चीज में रोका टोकी। अब आज क्या हुआ है बहू? क्या हुआ है ये पूछो, क्या नहीं हुआ है। हर चीज में तो प्रॉब्लम है आपको। कभी आपको चाय गरम चाहिए, कभी आपको सब्जी ये नहीं खानी है, कभी वो नहीं खानी है। बस मम्मी मैं तंग आ गई हूँ। अब मैं आपके साथ और नहीं रह सकती, अब मुझे अलग रहना है। आने दो आपके बेटे को। अरे यार मम्मी, आज क्या हो गया? तुम दोनों को बाहर तक आवाजें आ रही हैं। क्यों शोर मचा रखा है? अरे मैं क्या बताऊं बेटा, इसी से पूछ ले। तो बात ये है कि मैं आपकी मम्मी के साथ अब और नहीं रह सकती हूँ। बहुत हो गया है। या तो ये रहेंगी या मैं रहूंगी। अब फैसला आपके हाथ में है। डिसाइड करो कि किसको रखना चाहते हो। हाँ बेटा, ठीक ही कह रही है बहू। चुन ले, अब किसे चुनेगा। मम्मी, आप भी? इतना आसान है क्या किसी एक को चुनना? माँ, आपने मुझे जन्म दिया। जब मैं चल भी नहीं सकता था, आपने मुझे चलना सिखाया। मेरी हर तकलीफ में आप सबसे पहले खड़ी रही। और तुमने अपना घर छोड़ा, अपने माँ बाप छोड़े, सिर्फ मेरे लिए, मेरे साथ अपनी जिंदगी बिताने के लिए। तुम दोनों मेरे लिए दो आंखों की तरह हो। बताओ, अब इंसान किस आंख को निकाल के फेंक दे? बताओ निशा, तुम बताओ, किस आंख को निकालूं? मां को छोड़ दूं तो मैं खुद अपने आप को माफ नहीं कर पाऊंगा, और अगर पत्नी को छोड़ दूं जिंदगी अधूरी रह जाएगी। मैं किसे चुनूं? जिसने मुझे जीना सिखाया या जिसके साथ मुझे जीना है? बताओ, तुम दोनों बताओ, मैं क्या करूं? अगर घर में प्यार नहीं होगा तो ये घर घर नहीं, सिर्फ चार दीवारी बन के रह जाएंगे। तुम लोगों को समझ क्यों नहीं आ रहा है निशा? मम्मी, क्यों नहीं समझ में आ रहा है? मैं आप दोनों में से किसी एक को नहीं चुन सकता। या तो मैं दोनों के साथ रह सकता हूं या फिर किसी के साथ नहीं। और अब मैं फैसला ले चुका हूं। अब इस घर से कोई जा रहा है तो वो सिर्फ मैं हूं। अरे रुक, सुन बेटा, सुन। अगर इस घर से जाना ही है तो वो मैं जाऊं। अगर जाने से ही घर में सुख शांति आती है और तुम खुश रहते हो तो बेटा मैं चली जाऊंगी। बेटा तुम खुश रहो। नहीं बेटा, तू कहीं नहीं जाएगा। इस घर से कोई जाएगा तो मैं। अपने बच्चों की खुशी के लिए मैं इतना तो कर ही सकती हूँ बेटा। नहीं मम्मी, आप कहीं नहीं जाएंगी। इधर आओ, इधर बैठो मम्मी, इधर बैठो। बैठो मम्मी। मम्मी सॉरी। मम्मी मैं पता नहीं जाने अनजाने में क्या क्या बोल दिया मैंने आपको। सारी गलती मेरी थी मम्मी, मुझे माफ कर दो प्लीज। मम्मी अब आगे से मैं कभी ऐसा कुछ नहीं करूंगी जिससे आपको हर्ट होगा और आपको भी। मम्मी कोई कहीं नहीं जाएगा, हम सब साथ रहेंगे। सॉरी।